বিধাননগর সেক্টর ফাইভে সেন্ট্রাল ইনস্টিটিউট অব ফিশারিজ এডুকেশন কলকাতা কেন্দ্রে পিএম এম সম্মান নিধি প্রদান উপলক্ষে এক অনুষ্ঠানের আয়োজন করা হয় এখানে প্রধানমন্ত্রীর সুবিধা প্রাপকদের অর্থ হস্তান্তরের সরাসরি সম্প্রচার দেখানো হয় এই অনুষ্ঠানে যোগ দেন কেন্দ্রীয় পঞ্চায়েত মৎস্য পশুপালন মন্ত্রী রাজীব রঞ্জন সিং সুন্দরবন ও বাঁকুড়া জেলার কৃষকরা এই অনুষ্ঠানে যোগ দেন তাদের অনেকের কাছে সরাসরি এই অর্থ পৌঁছয় কেন্দ্রীয় মন্ত্রী বলেন প্রধানমন্ত্রীর এই উদ্যোগের সুবিধা রাজ্যের কৃষকরাও পাচ্ছেন इस योजना ने देश के किसानों को आत्मनिर्भर है पहले किसान आत्महत्या करते थे उनमें पूंजी की कमी होती थी खेती लाभकारी नहीं था वो साहूकारों पर निर्भर होते थे और किसान आत्महत्या कर रहे थे प्रधानमंत्री जी के इस योजना के कारण आज किसान आत्मनिर्भर हो रहे हैं उनका खेती लाभकारी हो रहा है जो कई किसानों से अभी हमने यहाँ चर्चा सुनी उन्होंने बताया कि जो प्रधानमंत्री जी का छः हजार रुपया सालाना हमको मिलता है वह हमारे खाद बीज और जो किसान के लिए जो आवश्यकता होती है उसमें वो निकल जाता है और जो पैदा होता है वो पूरा मेरा लाभ होता है तो ये योजना है आज तक प्रधानमंत्री जी ने पिछले छः वर्षों से इस योजना को चलाया और लगभग पौने चार लाख करोड़ रुपया किसानों के खाते में स्थानांतरित हो चुका है